अगर आप 18 डिग्री या 24 डिग्री पे चलाते हैं तो बिजली के बिल पे फर्क क्या पड़ता है ये देखते हैं। मान के चलते हैं बिजली के यूनिट का कॉस्ट 12 रुपए और हर दिन आप 8 घंटे एसी चलाते हैं। 18 डिग्री पे अगर आपने एसी सेट किया हुआ है तो हर घंटे 1.5 यूनिट इलेक्ट्रिसिटी यूज होती है, मतलब दिन के करीब 145 रुपए, महीने के करीब 4320। वहीं अगर आपने 24 डिग्री पे एसी सेट किया है तो घंटे के सिर्फ 1 ही यूनिट इलेक्ट्रिसिटी लगता है, तो महीने की बिजली का खर्चा 2800-900 रुपए, तो महीने में आप करीब 1500 रुपए बचा सकते हैं। या अ मोर इंपैक्टफुल वे ऑफ थिंकिंग अबाउट इट, 33% बिजली का बिल सिर्फ एसी का बच सकता है।